जानवरों के बारे में 5 रोचक तथ्य। नंबर 1, कैटरपिलर के सर पर 248 हड्डियां होती है। नंबर 2, सांप अपने खाना को दांतों से नहीं काट सकते हैं, इसलिए वो अपने भोजन को सीधे निगल जाते हैं। नंबर 3, क्या आप जानते हैं कि 2 ऐसे जानवर हैं जो बिना मुड़े पीछे देख सकते हैं, वो है रेबिट और पैरट। नंबर 4, आपको जानकर हैरानी होगी कि 30 हाथियों का वजन जितना होता है, एक स्वस्थ ब्लू व्हेल का वजन भी इतना होता है। नंबर 5, शार्क ने धरती पर डायनासोर से लाखों साल पहले जन्म लिया था। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।